चलो देखते हैं कि कितने डॉलर का खिलौना इस गोल चक्कर को पूरा कर पाएगा। मुझे तो लगता है कि $160 का खिलौना इस गोल चक्कर में घूम जाएगा। मगर उसे देखने से पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसा वही करेगा जो सच्चा मुसलमान होगा। आखिर में वाकई ही $160 का खिलौना पावरफुल निकलता है।